अगर आप एक अफोर्डेबल प्राइस में, बजट प्राइस में अल्टीमेट गेमिंग पीसी ढूंढ रहे थे तो आज मैं मिड रेंज में अल्टीमेट गेमिंग पीसी लेकर के आया हूं। इस कंप्यूटर में हम Ryzen 5 का 5600G प्रोसेसर यूज कर रहे हैं, जो कि सबसे हैवी एंड सबसे अल्टीमेट प्रोसेसर, सबसे ज्यादा बिकने वाला प्रोसेसर है। इसके बाद जो हम इस कंप्यूटर में मदरबोर्ड यूज कर रहे हैं वो है Gigabyte का B450 मदरबोर्ड, जिसमें आपको इनबिल्ड वाईफाई, ब्लूटूथ दोनों मिल जाता है। इस पीसी में हम Corsair ब्रांड का 8GB का DDR4 3200 मेगाहर्ट्ज में रैम यूज कर रहे हैं। इसके बाद इस कंप्यूटर में हम 256GB की NVMe SSD यूज कर रहे हैं, जो कि स्टारलाइट ब्रांड की है। इसके बाद हम इस कंप्यूटर में पावर सप्लाई करने के लिए 500 वाट का Zebronics का RGB पावर सप्लाई यूज कर रहे हैं, जो कि एक बजट सेगमेंट में बहुत ही प्रीमियम प्रोडक्ट बनाता है। हम इस पीसी में Zebronics ब्रांड की व्हाइट कलर की RGB कैबिनेट यूज कर रहे हैं, जिसका मॉडल है Zeb Saturn करके, और इस पूरे पीसी बिल्ड का प्राइस मात्र 30,000 होने वाला है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। अगर आप ये पीसी बिल्ड करवाना चाहते हैं, ऑफलाइन में लेना चाहते हैं, तो हमारा शॉप रांची झारखंड में है। हमारा शॉप का एड्रेस और डिटेल आपको स्क्रीन में शो हो रहा होगा।